بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتے ہیں کہ آپ بہت اچھے ہوں گے انشاءاللہ۔ تو ایف ایچ ایل پلانٹ کے پلیٹ فارم سے آپ کا ہوسٹ سبحان الہی آپ کو خوش آمدید کہتا ہے، اور آج کی اس ویڈیو میں ہم لوگ پاکستان سٹڈیز کی سیریز کو آگے بڑھانے جا رہے ہیں، اور اسی سلسلے میں آج ہمارے پاس لیکچر نمبر 2 ہے۔ ہمارے پاس اس چینل پر جنرل نالج کی ویڈیوز، اس کے ساتھ ساتھ اسلامک سٹڈیز اور دوسرے دیگر جو ٹاپکس ہیں اس کے اوپر ڈسکشن جاری ہے۔ اگر آپ لوگوں نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی سب سے پہلے آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز سے آپ لوگ مستفید ہو سکیں۔ جزاک اللہ۔ آج ہمارا پاکستان نالج سیریز کے حوالے سے سیکنڈ سیشن ہے، اور آج کے سیشن میں ہم لوگ پڑھیں گے دا لارجسٹ ان پاکستان، دا ہائیسٹ ان پاکستان، دا ٹالسٹ ان پاکستان، دا بگیسٹ ان پاکستان۔ پاکستان کے اندر سب سے بڑا، سب سے لمبا، سب سے اونچا کیا چیزیں؟ تو اس سیریز کے حوالے سے آج کا لیکچر اسٹارٹ کرتے ہیں۔ کوشچن نمبر 1، وچ از دا ہائیسٹ سول اینڈ ملٹری اوارڈ ان پاکستان؟ پاکستان کے اندر سب سے بڑا سول اور سب سے بڑا ملٹری جو اعزاز ہے یا ایوارڈ ہے وہ کون سا ہے؟ نشان حیدر از دا ہائیسٹ ملٹری اوارڈ ان پاکستان، اینڈ نشان پاکستان از دا ہائیسٹ سول اوارڈ ان پاکستان۔ جو ملٹری اوارڈ ہے وہ سب سے بڑا پاکستان کا نشان حیدر ہے، اور نشان حیدر اب تک تقریباً 9 لوگوں کو مل چکا ہے، مختلف جنگوں میں بہادری کے جوہر دکھانے کے سبب یہ ملتا ہے۔ اور نشان پاکستان یہ سول لوگوں کو ملتا ہے، جن لوگوں کو سول سوسائٹی کے اندر معاشرے میں کچھ اصلاحات کرنے پر یہ عنایت کیا جاتا ہے۔ کوشچن نمبر 2، وچ از دا لارجسٹ پارک آف پاکستان؟ پاکستان کا سب سے بڑا پارک کون سا ہے؟ ایوب نیشنل پارک از دا لارجسٹ پارک ان پاکستان۔ It is situated in Rawalpindi, Punjab, and it is about 2,300 acres. پاکستان کا سب سے بڑا جو نیشنل پارک ہے وہ ایوب نیشنل پارک ہے، اور یہ تقریباً 2300 ایکڑ پر مبنی ہے، اور یہ راولپنڈی میں واقع ہے۔ کوشچن نمبر 3، وچ از دا لارجسٹ ریلوے اسٹیشن آف پاکستان؟ پاکستان کا سب سے بڑا ریلوے اسٹیشن کون سا ہے؟ لاہور ریلوے اسٹیشن از دا لارجسٹ ریلوے اسٹیشن آف پاکستان۔ اٹ واز اوپنڈ ان 1860۔ سب سے بڑا ریلوے اسٹیشن پاکستان کا لاہور ریلوے اسٹیشن ہے، اور یہ 1860 میں شروع ہوا تھا۔ کوشچن نمبر 4، وچ از دا ہائیسٹ ٹاور اینڈ مونومنٹ آف پاکستان؟ پاکستان کا سب سے اونچا ٹاور اور یادگار کون سے ہے؟ The highest tower of monument and monument of Pakistan is Minare Pakistan. پاکستان کا سب سے بلند ٹاور اور یادگار مینارے پاکستان ہے۔ It is about 70 meters high. یہ زمین سے اوپر تک تقریباً 70 میٹر بنتا ہے۔ The foundation stone was laid on 23rd March 1960. اس کا جو پہلا بنیاد تھا، بنیادی پتھر جو رکھا گیا، ان کے بنیاد اس کی رکھی گئی 23 مارچ 1960 کو۔ کنسٹرکشنز ٹک 8 ایئرز، 8 سال لگے اس کو مکمل ہونے میں، اینڈ واز کمپلیٹڈ آن 21 اکتوبر 1968 کو یہ مکمل ہوا تھا۔ یہاں پہ یہ بتاتا چلوں کہ 23 مارچ، کیونکہ پاکستان کا دن ہے جس کو یوم پاکستان کے نام سے سیلیبریٹ کیا جاتا ہے، اس دن تمام مسلمانوں نے اسی پارک میں، اسی مقام پر جہاں پہ آج مینار پاکستان ہے، اکٹھے ہو کر پاکستان لینے کا نعرہ اور عزم قائم کیا تھا۔ تو یہ ٹھیک اسی جگہ پہ پاکستان کی یادگار کے طور پہ آج بھی کھڑا ہے، اور انشاءاللہ قیامت تک ہمارا ملک پاکستان اور اس کی تمام یادگار ہمیشہ کے لیے محفوظ رہیں گے انشاءاللہ۔ نیکسٹ کوسچن، ان کوسچنز کو احتیاط کے ساتھ نہ صرف سنتے رہا کریں، بلکہ اگر کوشش کر سکیں تو چھوٹے چھوٹے اپنے پاس نوٹس بنا کے رکھیں
ताकि आपको ये बातें याद भी रहें और आने वाले जो आपके छोटे मोटे टेस्ट वगैरह होंगे उनके अंदर भी आपकी ये हेल्प कर सके। क्वेश्चन नंबर 5, विच इज द हाईएस्ट बिल्डिंग इन पाकिस्तान? पाकिस्तान की सबसे बुलंद बिल्डिंग कौन सी है? बहरिया आइकॉन टावर इन कराची इज द हाईएस्ट बिल्डिंग इन पाकिस्तान। पाकिस्तान की सबसे बुलंद इमारत जो है वो बहरिया आइकॉन टावर है। यहाँ पे आपको बताता चलूँ कि हबीब बैंक प्लाजा इससे पहले पाकिस्तान की सबसे टॉलेस्ट बिल्डिंग थी और ये 1963 को कायम की गई और ये तकरीबन 40 साल तक यही रही थी पाकिस्तान की टॉप क्लास जो ऊंची बिल्डिंग थी। और इसमें तकरीबन इसकी जो हाइट थी वो 102 मीटर थी और इसमें 25 फ्लोर थे। लेकिन उसके बाद 2005 में एमसीबी टावर जो है वो कराची में तैयार किया गया और उसमें 116 मीटर की उसकी लंबाई थी। इस वजह से हबीब बैंक प्लाजा को उसने सरपास कर दिया। उसके बाद 2012 में ओशन टावर जो है 120 मीटर बुलंद कायम किया गया, तो उसके बाद ये रिकॉर्ड उसके पास था। एंड इन लास्ट बट नॉट फॉर द लीस्ट, सबसे इस वक्त जो लेटेस्ट न्यूज़ है उसमें बहरिया आइकॉन टावर है, ये भी कराची में है और ये 25 जनवरी 2016 को ओपन किया गया, मुकम्मल हुआ और ये 305 मीटर बुलंद है। इसमें 63 फ्लोर हैं, यानी कि अगर पाकिस्तान की सबसे टॉप बिल्डिंग देखी जाए तो वो इस वक्त बहरिया आइकॉन टावर है जो कि कराची में, और इसकी बुलंदी 305 मीटर है। क्वेश्चन नंबर 6, विच इज द लार्जेस्ट मॉस्क इन पाकिस्तान? पाकिस्तान की सबसे बुलंद सबसे बड़ी मस्जिद कौन सी है? द लार्जेस्ट मॉस्क ऑफ पाकिस्तान इज शाह फैसल मॉस्क इस्लामाबाद। ये 1987 में कायम की गई और इसके चार मीनार हैं जिनकी तकरीबन हाइट 90 मीटर्स है हर एक की। ये बाज जगहों पे 79 मीटर्स भी मिलती है और यहाँ पे तकरीबन 1 लाख नमाजी नमाज अदा कर सकता है। क्वेश्चन नंबर 7, हुज पीरियड वाज द लॉन्गेस्ट पीरियड एज गवर्नर जनरल इन पाकिस्तान? पाकिस्तान के अंदर गवर्नर जनरल का ओहदा सबसे ज़्यादा लंबा पीरियड किसके पास था? गुलाम मोहम्मद सर्व्ड एज अ गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान फ्रॉम 1951 टू 1955, 1951 से 1955 तक गुलाम मोहम्मद ने गवर्नर जनरल की सीट संभाली और ये सबसे ज़्यादा दुरानिया है तारीख है पाकिस्तान। क्वेश्चन नंबर 8, हुज पीरियड वॉज द लॉन्गेस्ट पीरियड एज प्राइम मिनिस्टर इन पाकिस्तान? पाकिस्तान के अंदर वजीर आजम की सीट पर सबसे ज्यादा अरसा किसने सर्व किया? तो उसमें आंसर है लियाकत अली खान। 14 अगस्त 1947 को इन्होंने ये सीट संभाली और 16 अक्टूबर 1951 को आपने ये सीट पार की आपकी वफात पर, और ये तकरीबन 4 साल 2 माह और 2 दिन की ड्यूरेशन बनती है। बाज़ जगहों पे 4 साल 1 महीना और 1 दिन की भी ड्यूरेशन मिलती है। अभी रिसेंटली कुछ साल पहले वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी ने ये किया था कि उनका टेन्योर सबसे बड़ा टेन्योर हो गया, लेकिन उसके बारे में एलिगेशन थी कुछ, शायद इसलिए उनको कैंसिल किया गया। तो सबसे लंबा पीरियड एज अ प्राइम मिनिस्टर इन पाकिस्तान जो है वो लियाकत अली खान का है। क्वेश्चन नंबर 9, हुज पीरियड वाज द लॉन्गेस्ट पीरियड एज अ प्रेजिडेंट ऑफ पाकिस्तान? सदर पाकिस्तान के तौर पे सबसे लंबा अरसा जो है वो सदर रहे वो है अयूब खान। इन्होंने पाकिस्तान को एज अ प्रेजिडेंट सर्व किया 27 अक्टूबर 1958 से 25 मार्च 1969 तक। एंड क्वेश्चन नंबर 10, हुज पीरियड ऑफ रूल वाज द लॉन्गेस्ट ऑफ पाकिस्तान? पाकिस्तान में सबसे ज्यादा दौरे हुकूमत लंबा किसका है, सबसे ज्यादा लंबा दौरे हुकूमत किसका है? जनरल जिया उल हक का रूल पाकिस्तान के अंदर हुक्मरानी का सबसे लंबा दौर है और इन्होंने सर्व किया 16 सितंबर 1978 से लेके 17 अगस्त 1988 तक। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, विच इज द हाईएस्ट पीक ऑफ पाकिस्तान? पाकिस्तान की सबसे बुलंद चोटी कौन सी है? इसका नाम है जी केटू और इसका रियल नेम जो है वो है गडोन आस्टन और इसको चुगोरी भी कहते हैं। ये चुगोरी इसलिए भी कहते हैं कि ये गिलगत बल्तिस्तान के इलाके में है और वहाँ पे जो बल्ती कबीला है इनका अपने अपने इलाके के नाम से उन्होंने ये नाम रखे हुए हैं चोगोरी। ये दुनिया में दूसरे नंबर पर चोटी भी आती है।
सेकेंड लार्जेस्ट माउंटेन आफ्टर माउंट एवरेस्ट, जो कि नेपाल में वाक़ है और 8,848 मीटर बुलंद है, जबकि ये जो है ये दुनिया में दूसरे नंबर पर आती है, पाकिस्तान में पहले नंबर पर। तो इसकी जो बुलंदी है वो 8,611 मीटर और ये काराकोरम रेंज में वाक़ है। क्वेश्चन नंबर 12, विच इज़ द लार्जेस्ट माउंटेन रेंज इन पाकिस्तान। पाकिस्तान में पहाड़ी सिलसिला, सबसे बड़ा पहाड़ी सिलसिला कौन सा है? ये काराकोरम पहाड़ी सिलसिला है और ये कई ममालक पर मबनी है। क्वेश्चन नंबर 13, विच इज द लार्जेस्ट लेक इन पाकिस्तान। पाकिस्तान में सबसे बड़ी झील कौन सी है जी? ये नेचुरल लेक है, कुदरती झील है, इसलिए सबसे बड़ी झील जो है ये मंचर लेक है और ये दादू ज़िला, मतलब सिंध के एक ज़िला है दादू, वहाँ पे है। और इसका जो एरिया है वो कहते हैं मौसमों के साथ साथ बदलता है, तकरीबन 350 से 520 किलोमीटर तक ये फैला जाता है और ये मौसम के साथ साथ तब्दीली इसमें आती है। इन क्वेश्चन नंबर 14, विच इज़ द लार्जेस्ट मैन मेड लेक इन पाकिस्तान। पाकिस्तान में जो इंसानों ने खुद बनाई है वो झील कौन सी है सबसे बड़ी? तो उसमें किंजर झील का नाम आता है। ये तकरीबन कराची से 122 किलोमीटर दूर है और ठठा के ज़िला के करीब है और ये पाकिस्तान में दूसरी सबसे बड़ी फ्रेश वाटर लेक है और इसकी वजह से पाकिस्तान के ठठा डिस्ट्रिक्ट में और कराची शहर में पानी की बहुत ज़्यादा दस्तियाबी है और ये बहुत बड़ा सोर्स है पानी का। क्वेश्चन नंबर 15, विच इज़ द लार्जेस्ट साल्ट माइन इन पाकिस्तान। पाकिस्तान की सबसे बड़ी जो नमक की कान है वो कौन सी है? खेड़ा माइन। ये खेड़ा में वाक़ है और ये दादन खान डिस्ट्रिक्ट जेलम के करीब वाक़ है और ये पाकिस्तान की सबसे बड़ी जबकि दुनिया की दूसरी बड़ी और पुरानी नमक की कान है और इसको 1872 में ओपन किया गया। क्वेश्चन नंबर 16, विच इज़ द लार्जेस्ट रेडियो स्टेशन ऑफ पाकिस्तान। रेडियो स्टेशन ऑफ इस्लामाबाद इज़ द लार्जेस्ट रेडियो स्टेशन ऑफ पाकिस्तान। एंड क्वेश्चन नंबर 17, विच इज़ द लार्जेस्ट फॉरेस्ट इन पाकिस्तान। पाकिस्तान का सबसे बड़ा जंगल छांगा मांगा है जी। इसमें बहुत सारी तब्दीलियाँ आ गई, मतलब गैर कानूनी कटाई की वजह से, लेकिन ये एक वक्त में दुनिया का सबसे पुराना हाथों से लगाए हुए पौधों के हवाले से, हाथ से लगाया, इंसान ने खुद बनाया। एक तो कुदरती जंगल होते हैं और एक ये वाले होते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच इज़ द लार्जेस्ट आइलैंड इन पाकिस्तान। पाकिस्तान का सबसे बड़ा जजीरा कौन सा है? अस्टोला आइलैंड, ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा जजीरा है और इसको जजीराए हतफ तलार भी कहते हैं और इसको आप ऐसे भी कह सकते हैं कि सात पहाड़ियों का जजीरा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, विच इज़ द लार्जेस्ट डेजर्ट इन पाकिस्तान। पाकिस्तान का सबसे बड़ा सहरा कौन सा है? तो पाकिस्तान का सबसे बड़ा सहरा थर डेजर्ट है, थर सहरा है, ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा सहरा है और ये पाकिस्तान और इंडिया दोनों मुल्क ममालक में बटा हुआ है और तकरीबन 175,000 स्क्वायर किलोमीटर इसका एरिया है और ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा सहरा गिना जाता है और इसी लिहाज से एशिया का भी सबसे बड़ा ये गिना जाएगा और दुनिया का ये सातवां बड़ा सहरा है। एशिया का सॉरी तीसरा बड़ा सहरा है और दुनिया का सातवां बड़ा सहरा है, लेकिन अगर आप एशिया में चेक करें तो सब ट्रॉपिकल डेजर्ट है एशिया का। एंड लास्ट क्वेश्चन, विच इज द लार्जेस्ट डैम ऑफ पाकिस्तान। पाकिस्तान का सबसे बड़ा डैम कौन सा है? दैट इज तरबेला डैम। ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा डैम है और इट इज़ द लार्जेस्ट अर्थ फिल्ड डैम इन द वर्ल्ड एंड आल्सो द लार्जेस्ट बाय स्ट्रक्चर वॉल्यूम। बहुत बड़ा है जी और ये खैबर पख्तूनख्वा में है वाक़ है और इसका नाम भी वहाँ के एक टाउन तरबेला के नाम से रखा गया। ये तो था आज का टॉपिक लार्जेस्ट इन पाकिस्तान। इसी सिलसिले में इसकी सीरीज़ को आगे बढ़ाया जाएगा और आखिर पे हम एक बार आपसे दोबारा आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने ये वीडियो देखी। अब अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक भी करें और नीचे कॉमेंट्स में अपना फ़ीडबैक लाजमी दिया करें और फीडबैक हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है। आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसको भी सब्सक्राइब कर लें ताकि आप हमारी लेटेस्ट वीडियोस को देख सकें और हमारी भी रहनुमाई हो सके। सब्सक्राइब करके बेल के बटन को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि जल्द अज़ जल्द आपको पहली प्रायोरिटी में हमारी जो वीडियोस हैं वो मिल सके। बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकअल्लाह।
السلام عليكم ورحمة الله.